प्यारे साथियों, गीत और संगीत में रूह बस्ती है और रूह का जो मनुयोग है, उसका संबंध है, उस रब से होता है गीत संगीत जब सुनते हैं तो सहज ही मन के तार परमात्मा से जूड जाते हैं तो आईए गीत और संगीत की श्रंखला में, म्योजिक गॉड लिओड के बेहतरिन शो में, हम सब आपकी फरमाईश सुनते हैं, तो चलिए सुनते हैं पहली फरमाईश आपकी फरमाईश में गीत सुनना है, जूम रहा, जूम रहा, मुझे इस गीत से बहुत आनद आता है और मुझे बहुत पसंद है ये गीत कहते हैं कि जीवन का सब्से बड़ा संपून सत्य ये है कि हर एक आत्मा की ख्वाहिश होती है परमास्त्मा से मिल जाएं और वो परमात्मा से मिलन जब हो जाता है तो रूह जो है वो गाने लगती है जूम रहा, मेरा मन, होके मगन तो आज सबसे पहली ये फरमाईस करते हैं कोसम बेन पूने से, सुनिए जूम रहा, जूम रहा मेरा मन, मेरा मन जूम रहा मेरा मन होके मगन वाह मेरे भाग मुझे मिले भगवन जूम रहा, जूम रहा मेरा मन, मेरा मन खुलते ही नैन बाबा मिलते हो सामने कहके मेरे बच्चे जगाया जो आपने खुलते ही नैन बाबा मिलते हो सामने कहके मेरे बच्चे जगाया जो आपने हर पल ही होता है अब तो मिलन वाह मेरे भाग मुझे मिले भगवन जूम रहा, जूम रहा मेरा मन मेरा मन जूम रहा, जूम रहा मेरा मन मेरा मन साथी अनोखे हो साथ कभी छूटे ना हाथ कभी छूटे ना भाग कभी रूटे ना साथी अनोखे हो साथ कभी छूटे ना हाथ कभी छूटे ना भाग कभी रूटे ना प्यारत मोतियों से भर गय नयन वाह मेरे भाग मुझे मिले भगवन जुम रहा मेरा मन खर प्या prophecy अधन होते होते है गय जह शोजा दोकत करना तुमी नखने भाग मिले कोैंई आखी बाग मेरे जहा ठ critique जग के जो पालक है उनके हम बालक है तब ही तो सारे खजानों के मालिक है जग के जो पालक है उनके हम बालक है तब ही तो सारे खाजानों के मालिक है अब अपनी धर्ती है अपना गगन वाह मेरे भाग मुझे मिले भगवन जूम रहा मेरा मन हो के मगन सहसा होता विश्वास नहीं पर यह संपूंच सकते हैं इस इश्वर्य जीवन में जबसे ब्रह्मा के तन में आये हुए निराकार परमात्मा को पहिचाना है जाना है माना है और यहीं नहीं परिवर्तन का अनुभो किया है तो हिर्दे बार-बार गाता है जूम रहा मेरा मन हो के मगन वाह मेरे भागी मुझे मिले भागवन मैं दिल्ली जा रहा था इस गेत की रिकॉर्डिंग के लिए जा रहा था और इस गेत के निर्मान के साथ एक ऐसी अनुभोती हुई कि मन बार-बार जैसे अंदर से आ रहा है कि हमारा मन हमारा जीवन कितना खुश है कि हमको परमात प्राप्ती हुई और उसी परमात प्राप्ती के अनुभों में ये गीत निकलता है कि जूम रहा मेरा मन हो के मगन वाह मेरे भागी मुझे मिले भगवन पल-पल, कदम-कदम पर उसकी मदद मिलती है, उसका साथ मिलता है और हिर्दे से ये निरंतर चलगता रहता है तो आप सब ऐसे सुनते रहें, आनन लेते रहें प्यारे दोस्तों, आपके फरमाईस के अगली कड़ी में हम चलते हैं ओम शान्ती, मैं नितिन बोरो नागपूर से, मुझे इस गीत से बहुत खुशी मिलती है गुन गुनाता है, दिल मेरा साथ है, प्रभू क्यारा तो मेरी ये फरमाईस है, आप एक गीत सुनाएं फरमाईस की है नागपूर से नितिन जी ने और आपने खुश की है कि हमें सुनना है, गुन गुनाता है, दिल मेरा गुन गुनाईए और देखिए, सुनिए गुन गुनाता है, दिल मेरा साथ है, प्रभू प्यारा कितना हूं मैं खुस नसीब कहता है, जग सारा गुन गुनाता है, दिल मेरा साथ है, प्रभू प्यारा भाग्य के लकी रखें, भाग्य के लकी रखेंगे, जग साथ है, जग सारा अपने ही हाथों से यूगों के गम हर लिये अपनी मीठी बातों से दिल की बाते दिल से होती पाके उसका साहरा कितना हूँ मैं खुस नसीब कहता है जग सारा गुन गुनाता है दिल मेरा साथ है प्रभू प्यारा हर कदम में है उसका साथ तो मन्जिल दूर कहा एहे मन्जिल दूर कहा रुहानी रंगों की किरनों से जन्नत बनाया जहां जिंदगी में मस्त चड़ी जब से उसने नीहरा कितना हूँ मैं खुस नसीब कहता है जग सारा गुन गुनाता है दिल मेरा साथ है प्रभू प्यारा दिल का हाल दिल से सुना गीत यही गाता हूँ साथ ना कभी मैं छोड़ूंगा सच दिल से कहता हूँ सच दिल से कहता हूँ बन साहारा वो मेरा मुस्किलों से उवरा जितना हूँ मैं खुस नसीब कहता है जग सारा गुन गुनाता है दिल मेरा साथ है प्रभू प्यारा कितना हूँ मैं खुस नसीब कहता है जग सारा जग से कहता है जग सकते लिया तो जग से कहता हूँ जग संच दो तो प्यारी दर्शको बहुत संदर सा गीत आपने सुना सच बात है कि परवात है पाने को पारबर्म में रहने वाले परमात्मा की वो मिल गया तो पर बाकिया चाहिए तो परमात्म मिलन की मस्ते में दिल गु orphans तो गुण गुनाता है दिल मेरा इस गीत के रचनकार है बिके रमेश जी संगीत बद्ध किया है सुधीर पाल जी ने और इसको बहुत सुन्दर से आवाज दी है अर्विंद जी ने प्यारे साथियों अगले पड़ाव में चलते हैं आपकी फरमाईश में अब लौट चलेंकर इस काने को जब भी मैं सुनता हूँ तो मुझे अपना का परंधाम याद आजाता है और बहुत सुख और शांती की अनुकुती होती है इस गीत को सुनना चाहा है जीते इंद्र जी चन्रिगड से और आप सुननी की ख्वाइश रखते हैं हो गई है शाम चलो लौट चले घर प्यारा पिता बुलात्ता पूरा हुआ सफर बहुत सुंदर सा गीत है सुनिये और आनंदी जी हो गई है शाम चलो लौट चले घर हो गई है शाम चलो लौट चले घर प्यारा पिता बुलाता पूरा हुआ सफर हो गई है शाम चलो लौट चले घर बड़ी शान से लौट चलो लौट चलो लौट चलो लौट चलो लौट बड़ी शान से कभी हम घर छोड करके निकले माता पीता बिशान से लौट चलो लौट चलो लौट चलो लौट चलो लौट दुनिया मेरा भूले दुनिया मेरा भूले अपने वतन से बिछडे मुद्दत गए गुजर हो गई है शाम दूबती थी कष्टी मजदार से लौट निकाला बड़े प्यार से उठाकर पलकों में है समाला वाकर के प्यार प्रभो का किस्मत गई सामर हो गई है शाम कितना हसी नजारा सब देख लिया है हमने अपना ही घर है प्यारा अब तो वही निशाना आता हमें नजर हो गई है शाम चलो लोट चले घर प्यारा पिता बुलाता प्यारा पिता बुलाता पूरा हुआ सफर हो गई है शाम चलो लोट चले घर प्यारे साथियों शाम होने लगती है घर की आद आने लगती है वही चीज इस गेत में है जिस गेत को गाया है कुमार शानू ने और इसको संगीत दिया है और जिस तरह से पिरोया है भावों में उसको सुनते हुए ऐसा लगता है सच्मुच शाम का समय है और पंच्छी गाने लगे नीड की ओड जाने लगे परमात्मा की याद आने लगी हो गई है शाम चलो लोड चले गर प्यारा पिता बुलाता पूरा हुआ सब आपके फरमाईस के अगली कड़ी में चलते हैं ओम शान्ति शातिश भाई मैं आबूरोड से मोहन बात कर रहा हूं मैं बाबा की फरमाईस में ये गाना सुनना साता हूं वो जगह बड़ी ही सान्त है मोहन जी ने आब उरोट से इसकी फरमाईस किये है और वो गीत के बोल हैं वो जगह बड़ी ही शान्त है और वो सच मुझ बहुत शान्त जगह है जिसे सब शान्ती धाम कहते है सुनिए आनंद ली जी वो जगह बड़ी ही शान्त है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है वो जगह बड़ी ही शान्त है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है वो जगह बड़ी ही शान्त है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है वहाँ खुश वुचारों और तेरी और चमक बड़ी निराली है वहाँ खुश वुचारों और तेरी और चमक बड़ी निराली है संकर्पों का वहाँ बोध नहीं हर मन अंदर से खाली है हर मन अंदर से खाली है हर मन अंदर से खाली है शब्दों में नावर तांत है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है वो जगा बड़ी ही शांत है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है तेरी दुनिया सदा बहार है रूहों का गजब संसार है तेरी दुनिया सदा बहार है रूहों का गजब संसार है उस जैसा कोई लोक नहीं रहता तू जहां निराकार है रहता तू जहां निराकार है इस जग में वो द्रश्टांत है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है है सबसे खूब वो तेरा वतर हम भी तो उसके वाशन दे है है सबसे खूब वो तेरा वतन हम भी तो उसके वाशन दे है जाना है उड़के हमको वहा कहते ये रूहानी पर इंदे है कहते ये रूहानी पर इंदे है नहीं उसके कोई सीमान्त है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है वो जगा बड़ी ही शान्त है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है प्रांत है तेरा मुल्क तेरा प्रांत है प्यारी साथियों चलते हैं अगले पड़ाओ पर सतीज बाई मैं अहमदाबाद को जिरात से बोल रहा हूं मेरा नाम प्रकास सिंग है मेरी फर्माइस है तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिल नहीं लगता एक गीत की फर्माइस की है प्रकास जी अहमदाबाद से और आपने गीत सुननी की ख्वाइस की है बहुत प्यारा सा गीत है दिल को लगने वाला तुम बिन वो मेरे बाबा अब दिल कहीं न लगता सुनिये और उसे दिल लगा लीजी बाला अब दिल को आपने वो लगता स्वावाव लगता स्वाव लगता स्वाव लगता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिल कहीं ना लगता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिल कहीं ना लगता तन है भले यहाँ पर तन है भले यहाँ पर मन तो वतन में रहता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिल कहीं ना लगता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिल कहीं ना लगता जलते हैं अधेरों में आखों के दो दिये आखों के दो दिये जलते हैं अधेरों में आखों के दो दिये आखों के दो दिये खहरे हैं हम जहां में बाबा तेरे लिए बाबा तेरे लिए यादों का आश्याना इस में तुहीं तबसता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिल कहीं ना लगता बाबा तेरे लिए आखों के दो जहीं तो दो दो बाबाना भुखां को तबना ना लिए बाबा तुम्हें नेना तुम्ही निहारें रहती खुली ये पलके वो घड़ी जब हम संग तुम्हारे चल दे हम संग तुम्हारे चल दे अपना वो घर सुहाना अब तो है हमको दिखता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिन कहीं ना लगता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिन कहीं ना लगता तन हे भली यहां पर मन तो वतन में रहता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिन कहीं ना लगता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिन कहीं ना लगता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिन कहीं ना लगता तुम बिन ओ मेरे बाबा अब दिन कहीं ना लगता यहारे दोस्तों यह दिल के अनुभो से निकला हुआ है और मैं जितनी गहराए में परभू प्यार का अनुभो कर रहा हूं ऐसा अनुभो होता है कि अब उसके बिन दिल कहीं लगता नहीं है तो इसे संगीत बद किया है हेमनत अचारी जी ने और गीत को गाया है सुरेश वाटकर जी ने और इस गीत के साथ साथ परमात्मा की बहुत गहरी प्रीत है और मेरा अपना पसंदीदा गीत है यह तो आप क कहेंगे आपका पसंदीदा गीत कौन सा है तो मैं कहूंगा अगर सुनना है तो ऐसे गीत सुनिए आनंद लीजिए तुम बिन वो मेरे बाबा अब दिल कहीं न लगता तो साथियों गेतों के फरमाइश करते रहें और आप हमें लिखते रहें फास नोटस भेजते रहें हमारे स्क्रीन पर दियेगे पॉट्स अप नंबर पर हम आपके फरमाइश और शे पूरी करेंगे आपका अपना चैनल म्यूजिक गौड लिवड पर आप सुनते रहें